आज जिस कीबोर्ड को हम हर रोज इस्तेमाल करते हैं, उसकी कहानी लगभग 150 साल पहले शुरू हुई थी। एक ऐसी मशीन से जिसे दुनिया टाइपराइटर के नाम से जानती है। चलिए चलते हैं कीबोर्ड के इस लंबे सफर पर, टाइपराइटर के जमाने से लेकर आज के मॉडर्न आरजीबी, वायरलेस और फ्यूचरिस्टिक होलोग्राम कीबोर्ड तक। 1860 के दशक में अमेरिका के एक आविष्कारक क्रिस्टोफर लैथम शोल्स एक नए विचार पर काम कर रहे थे। उनका सपना था लोग तेजी से लिख सकें, बिना गलती के, बिना रुकावट के। कई महीनों की मेहनत के बाद 1868 में दुनिया का पहला सफल टाइपराइटर बनाया गया। इस मशीन में जब कोई की दबाई जाती तो एक पतली सी धातु की आर्म आगे बढ़ती और कागज पर अक्षर को छाप देती। यहीं से शुरू हुआ कीबोर्ड का असली सफर। लेकिन शुरुआती टाइपराइटर में एक बड़ी समस्या थी। जैसे ही कोई पर्सन तेज टाइप करता, टाइपराइटर की मेटल आर्म्स एक दूसरे से टकराकर जाम हो जाती थी। इस बड़ी समस्या को हल करने के लिए शोल्स ने एक नया कीबोर्ड लेआउट बनाया, क्वेर्टी लेआउट। उन्होंने उन्हीं कीज को दूर दूर रखा जिन्हें लोग सबसे ज्यादा और सबसे तेजी से टाइप करते थे, ताकि मशीन दोबारा जाम न हो। आज कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल, दुनिया के लगभग हर डिवाइस में इसी क्वेर्टी लेआउट का इस्तेमाल किया जाता है। 1940 के दशक में जब दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर्स आने लगे, तो वैज्ञानिकों के सामने एक बड़ा सवाल खड़ा था। कंप्यूटर को कंट्रोल कैसे किया जाए? इसका समाधान भी उसी पुरानी मशीन में छिपा था। टाइपराइटर को ही बदला गया, इसे इलेक्ट्रॉनिक बनाया गया और इसी से जन्म हुआ पहले कंप्यूटर कीबोर्ड का। 1950 में लैब्स और रिसर्च सेंटर्स में कीबोर्ड का उपयोग बढ़ने लगा और 1964 में MIT के मल्टिक सिस्टम ने मॉडर्न कंप्यूटर कीबोर्ड की नींव रख दी। 1981 में IBM ने अपना पर्सनल कंप्यूटर लॉन्च किया, जिसमें था प्रसिद्ध IBM मॉडल M कीबोर्ड। यह कीबोर्ड मैकेनिकल स्विचेस पर चलता था। इसका क्लिकी फील, इसकी मजबूती और इसके नए शॉर्टकट कीज इतने लोकप्रिय हुए कि यह कीबोर्ड दुनिया भर का स्टैंडर्ड बन गया। इसी दौर में कीबोर्ड घर और ऑफिस दोनों जगहों का जरूरी हिस्सा बन गया। आज कीबोर्ड कई तरह के हैं। मेम्ब्रेन कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड, लैपटॉप के सिजर स्विच कीबोर्ड, RGB गेमिंग कीबोर्ड, वायरलेस एंड ब्लूटूथ कीबोर्ड, टच स्क्रीन, वर्चुअल कीबोर्ड, टाइपिंग, कोडिंग, गेमिंग, एडिटिंग। कीबोर्ड अब सिर्फ एक इनपुट डिवाइस नहीं, बल्कि एक कंप्लीट कंट्रोल सिस्टम बन चुका है। और आने वाला समय इससे भी ज्यादा रोमांचक है। भविष्य में कीबोर्ड होंगे होलोग्राफिक कीबोर्ड, एयर टाइपिंग सिस्टम, जेस्चर बेस्ड कीबोर्ड, फोल्डेबल एंड रोलेबल कीबोर्ड, AI पावर्ड स्मार्ट कीबोर्ड्स। एक छोटा सा टाइपराइटर जिसे कभी लोग सिर्फ पत्र लिखने के लिए इस्तेमाल करते थे, आज डिजिटल दुनिया की रीढ़ बन चुका है। तो ये थी कीबोर्ड के 134 सालों की पूरी कहानी और पूरा सफर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसी ही और दिलचस्प टेक कहानियां आपको यही मिलेंगी।